हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर इम्तियाज़ और आज आपको इस वीडियो में बताता हूँ छींकों के बारे में कि बार बार छींकों का आना, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्नीजिंग। कुछ लोगों के साथ क्या होता है कि बार बार छींकें आने लगती हैं, जिससे वो बेहद परेशान हो जाते हैं। या कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी नाक से या आँख से भी पानी आने लगता है। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि उनको बार बार छींकें आने की वजह से अपने आप में लो कॉन्फिडेंस फील करने लगते हैं, जबकि ऐसा करना गलत होता है। बात करते हैं कि इसके क्या कारण है बार बार छींकें आने के। तो ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लाल मिर्चों का अधिक सेवन करते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा छींकें देखने को मिल जाती हैं। या कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको तेज़ खुशबूदार चीज़ों के जो कण होते हैं वो उनके नाक में चले जाते हैं, उससे उनको बार बार छींक आने लगती है। तो इसका ट्रीटमेंट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसका ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा सिंपल है। इसके लिए आपको एंटीहिस्टामिनिक मेडिसिन देनी पड़ेगी, जिसमें आप सिट्राजिन दे सकते हैं सुबह शाम, या आप लीवोसिट्राजिन दे सकते हैं दिन में एक बार, क्योंकि लीवोसिट्राजिन 18 से 20 घंटा एक ही टेबलेट काम कर देती है। या आप उसकी जगह फेक्सोफेनाडाइन, आप कोई सी भी इनमें से एक टेबलेट यूज़ कर सकते हैं। या इसमें क्या होता है कि नाक में डालने की ड्रॉप भी आती है, नेज़ल ड्रॉप, जैसे फिलोमिस्ट आती है, आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। दिन में इसमें 2-3 बूंद दिन में 3-4 बार आप दे सकते हैं। और साथ में होता क्या है, एक बात याद रखने वाली ये है कि सर्दी जुकाम या फ्लू की वजह से जो छींकें आती हैं उसका ट्रीटमेंट अलग तरह से दिया जाता है, क्योंकि उसमें होता क्या है कि कभी कभी एंटीबायोटिक की भी ज़रूरत पड़ जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।